हेलो दोस्तों, आपने ये पुराने जमाने का टाइपराइटर तो देखा ही होगा जो सरकारी ऑफिस में टाइपिंग के काम लिया जाता था। लेकिन मुंबई के रहने वाले उदय तलवकर इस टाइपराइटर से कुछ ऐसा करते हैं जिसे देख के लोगों के होश उड़ जाते हैं। दरअसल ये टाइपराइटर से लोगों की ऐसी तस्वीर बनाते हैं जिसे देख के लोगों की आंखें खुली की खुली रह जाती है। उदय जी ने 22x13 फीट की लता मंगेशकर की तस्वीर बनाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। इसके अलावा इन्होंने बाला साहब ठाकरे, दलाई नामा, माधुरी दीक्षित, सचिन तेंदुलकर और बॉलीवुड के सुपरस्टार अमिताभ बच्चन की तस्वीर भी बनाई है। चलो एक लाइक इनको भी कर देते हैं।